दोस्तों आज हम जानेंगे इस वीडियो में सिर्फ एमरॉक्स एलएस के बारे में। ये एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है दोस्तों। एमरॉक्स एलएस सिर्फ एक एंटी कफ सिरप है। इस ड्रग में कॉम्बिनेशन है ल्यूओचालबुटामोल 1 mg और एमरॉक्सल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg और गुइफेनेसिन 50 mg होता है। दोस्तों इस मेडिसिन का यूज मुख्य रूप से बलगम वाले खांसी को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके साथ साथ इसका यूज खांसी और जुकाम से होने वाली गले में खराश, कफ की वजह से श्वास लेने में दिक्कत होना, अस्थमा की संख्या में इसका यूज किया जाता है। इस सिरप को 10 ml TDS यानी दिन में 3 बार लिया जा सकता है। बाकी ज़्यादा दिक्कत होने पर डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस सिरप का यूज करें। दोस्तों ऐसे ही हर प्रकार की मेडिसिन की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।